अभी मैं घर आ चुका हूँ। टाइमिंग टेंसर को उन्होंने चेंज कर दिया है, बट वो जो नॉइज़ था जब मैं घर से गाड़ी गैरेज पे लेके गया उसी टाइम वो बंद हो गया था। इट मीन्स जब इंजन वार्म अप हो गया तो वो नॉइज़ बंद हो गया। तो इसके लिए फ्रेंड्स अभी मैं गाड़ी को सीधा कल मॉर्निंग में स्टार्ट करके देखूँगा और उसी टाइम कंफर्म होगा कि वो नॉइज़ स्टॉप हुआ है कि नहीं हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स अभी सीधा मिलते हैं कल मॉर्निंग में। तो देखो फ्रेंड्स, आज दूसरा दिन है और अभी 17 से 18 घंटे हो चुके हैं, मैंने गाड़ी को स्टार्ट नहीं किया हुआ है। तो फिर देखते हैं अभी वो जो नॉइज़ है वो बंद हुआ है कि नहीं हुआ है।